लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। आगरा, बरेली, बिजनौर सहित यूपी के 9 जिलों में आज भारी बारिश की चेतावनी। मौसम विभाग ने आगरा, बरेली, बिजनौर सहित यूपी के 9 जिलों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। लखनऊ, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ व राज्य के अन्य हिस्सों में सोमवार सुबह से ही बादली छाई हुई है, जिससे लोगों को गर्मी और उमस से राहत मिली है। मौसम विभाग के अनुसार इस सप्ताह के अंत तक मौसम का यही रुख बना रहेगा और लोगों को अधिकतम तापमान में गिरावट आने से गर्मी से राहत मिलेगी। उधर मौसम विभाग ने आगरा, बरेली, बिजनौर सहित यूपी के 9 जिलों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। उत्तर प्रदेश मौसम विभाग के निदेशक जेपी गुप्ता के अनुसार चक्रवाती परिस्थिति बनने से तेज हवाएं चलेंगी और सोमवार एवं मंगलवार को तेज बारिश होने का अनुमान है। इस दौरान आगरा, बिजनौर, बदायूं, बरेली, मैनपुरी, कासगंज, फर्रुखाबाद, इटावा, शाहजहांपुर सहित आसपास के जिलों में भारी बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार यूपी के 9 जिलों में आने वाले कुछ घंटों में भारी बारिश होगी। इसके बाद इस सप्ताह के अंत तक रिमझिम बारिश का दौर जारी रहेगा। बारिश से अधिकतम तापमान 32 डिग्री रहेगा। बारिश होने से अधिकतम तापमान 32 डिग्री सेल्सियस के आसपास बना रहेगा। मौसम विभाग के अनुसार सोमवार को राजधानी लखनऊ का न्यूनतम तापमान 20 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जबकि अधिकतम तापमान 32 डिग्री सेल्सियस के आसपास बताया गया है। लखनऊ के अलावा गोरखपुर का न्यूनतम तापमान 21 डिग्री, कानपुर का 23 डिग्री, बनारस का 22 डिग्री सेल्सियस, इलाहाबाद का 25 डिग्री और झांसी का 26 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया।